अगर आप एक भरोसेमंद और मेड इन इंडिया बेबी वेंटिलेटर ढूंढ रहे हैं, तो वेंटिक्योर बेबी वेंटिलेटर आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प है। यह वेंटिलेटर टीम इंजीनियर्स मेडिकल, नोएडा द्वारा बनाया गया है और इसकी बिल्ड क्वालिटी बेहद मजबूत है। 65 किलो वजन और स्टेबल डिजाइन इसे लंबे समय तक अस्पताल में उपयोग के लिए परफेक्ट बनाता है। इसमें आपको मिलता है क्लियर डिस्प्ले मॉनिटर, आसान कंट्रोल पैनल और मजबूत माउंटिंग सिस्टम, जिससे ऑपरेशन और मॉनिटरिंग दोनों आसान हो जाती हैं। मेड इन इंडिया, लोकल सर्विस सपोर्ट और भरोसेमंद परफॉर्मेंस के साथ वेंटिक्योर बेबी वेंटिलेटर आपके नीकू के लिए एक सुरक्षित और स्मार्ट इन्वेस्टमेंट।